घर घर से एक ही आवाज आ रही है। ओडिशा में पहली बार डबल इंजन सरकार। ओडिशा में पहली बार डबल इंजन सरकार। ओडिशा रे प्रथम थर है डबल इंजन सरकार। ओडिशा रे प्रथम थर है डबल इंजन सरकार। साथियों, आपने बीजेडी सरकार पर 25 साल भरोसा किया है। आज पूरा ओडिशा ये आत्म मंथन कर रहा है